अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं बना रही हूँ यखनी। और प्याज मैंने हल्का सा फ्राई किया था, सिर्फ हल्का सा, कि जिसमें ब्राउन इसमें टच आना शुरू हुआ था। तो इसके अंदर मैंने काली मिर्च, लौंग, इलायची दोनों वाली, छोटी वाली भी और बड़ी वाली भी, हाँ, ये डाला है। और इसमें इसको 2 मिनट और फ्राई किया था, नमक भी डाल लिया था। और उसके बाद मैंने इसमें ये मैंने चिकन ऐड कर दिया था और थोड़ी सी हल्दी डाल दी थी। तो ये एक साइड से तकरीबन फ्राई हो चुका है। तो मुझे याद आया कि मैं वीडियो बना लूँ, तो अच्छी बात है कि काफ़ी अर्से से मैंने वीडियो नहीं बनाई। और अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई है, मगर अभी तक अपलोड नहीं की, तो होपफुली मैं आज अपलोड कर दूँगी। तो ये चिकन है जो फ्राई हो रहा है। तो ये चिकन अच्छे से ज़रा फ्राई हो जाए और इसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए, तो फिर मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। और आज के लिए मेरा भी स्टमक थोड़ा अपसेट सा हो रहा है और मेरी मदर का भी स्टमक थोड़ा अपसेट सा है। तो मैं आज यखनी की तरफ इंक्लाइंड हूँ कि यखनी बनाई जाए, जिससे पेट सही हो जाता है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बल्कि हमेशा से बताया कि मुझे सूपी चीज़ें या शोरबे वाली चीज़ें बहुत पसंद हैं। तो अच्छा, इसमें मैंने बोटियाँ नहीं ज़्यादा ऐड की, सिर्फ हड्डियों वाली चीज़, या जैसे गर्दन है वो चिकन पीस के अंदर हड्डियाँ हैं वो मैंने ऐड की हैं, क्योंकि उससे जब आप यखनी बनाते हैं तो उसका टेस्ट हड्डियों में से निकल के कोलेजन भी अच्छा आ जाता है और उसका टेस्ट भी अच्छा बन जाता है। तो अभी इसको मैं फ्राई कर रही हूँ। और फ्राई करते करते मैं एक चीज़ साथ में कर रही हूँ कि इसको थोड़ा सा मैं हिला के इसको ढक देती हूँ, ताकि जो टेस्ट है वो अंदर तक ऐड हो जाए। अच्छा, इसमें मैंने अभी सीजनिंग और इसमें कुछ भी नहीं की, सिंपल रखी है। तो अभी मैं थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए तो काली मिर्च इसमें मैं ऐड करूँगी, ताकि इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा हो जाए, क्योंकि इसमें मिर्चें बिल्कुल भी नहीं है अभी तक। टिल देन फिर हम मुलाकात करते हैं जब तक ये फ्राई हो जाए। अच्छा व्यूअर्स, इसके अंदर मैंने धनिया काट के डाल दिया है ज़्यादा सा, और थोड़ी सी मिर्चें भी डाल दी हैं 3-4 के करीब। और ये मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ मेथी का जो कसूरी मेथी है उसका पाउडर सा है। तो इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे अच्छे से, ताकि चिकन की स्मेल है एक मखसूस किस्म की वो ख़त्म हो जाए। और आजकल एक चीज़ मैं देख रही हूँ चिकन के अंदर कि जितना मर्ज़ी आप फ्राई कर लो, जो अगर जैसे बड़ी वाली ऐसे लेग पीस होते हैं या बड़े वाले जो चिकन के पीसेस होते हैं, उनके अंदर से जो चिकन का कलर है वो बिल्कुल चेंज नहीं होता, वो उसी तरीके का रेडिश होता है, जिसकी वजह से ना वो स्मेल ख़त्म होती है और ना ही वो टेस्ट उसमें जज्ब होता है। तो इसलिए मैं मोस्टली जो चिकन है उसको छोटा साइज़ में, छोटे से पीसेस में काट के बनाती हूँ, ताकि वो अच्छे से हो जाए। तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि जले नहीं, बल्कि ये अच्छे से भूना जाए। उसे इसको लिड से कवर कर देंगे और छोड़ देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए, और ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। और ताकि जो जज़ब है, सॉरी, जो टेस्ट है वो इसमें जज़ब हो जाए अच्छे से। और कलर तकरीबन फाइनल है, इसके बाद इसमें कलर में चेंज नहीं आएगा, अनलेस कि आप अगर इसको बहुत ज़्यादा फ्राई करें और ब्राउन कर लें। तो ये इतना रेडी है, बस टेस्ट अंदर तक चला जाए और जो हड्डियों के साथ जो चिकन के टुकड़े हैं या जो चिकन पीस हैं वो अच्छे से गल जाए, उनका कलर चेंज हो जाए। टिल देन हम इसको पकाते रहेंगे। इसके बाद इसकी अगली शक्ल मैं आपको दिखाऊंगी थोड़ी देर में। हाँ जी व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। और गैस का यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम है, तो ये चूल्हा मैं किचन से बाहर गई तो ऑफ हो चुका था, गैस कम हो गई थी। और ये आप देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ अभी 1 कप पानी, और ये आप देख सकते हैं। अच्छा, क्योंकि यखनी बना रहे हैं तो यखनी में आपको पता है पानी ज़्यादा होता है, और मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, थोड़ा और डालती हूँ। मगर उससे पहले क्योंकि मुझे
आपको पता है एक हाथ से यूज़ कर रही हूँ तो मुझे कप दोबारा से भरने के लिए दूसरे हाथ की भी ज़रूरत है। तो और साथ में मैंने आटा भी गूंद लिया है जो कि आपको दिख रहा है, और मैं लेट हो चुकी थी, भूल चुकी थी। तो आटा भी गूंदा जा चुका है और ये आप देख सकते हैं ये यखनी बन रही है। तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा 1 कप या 2 कप के करीब और पानी ऐड करती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा, इसके अंदर मैंने तकरीबन 3 कप और पानी डाल दिया है। अच्छा, ये जो लाइट है इसकी बहुत स्लो हो चुकी है और मुझे इसको दोबारा से चार्ज करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल पानी पानी है, और क्योंकि जो यखनी होती है वो बिल्कुल पानी ही जैसी दिखती है, तो मैं पानी इसमें डाल दिया है ज़्यादा सा, तकरीबन 4 कप के करीब मैंने पानी डाला है। और इसको उबलने देंगे और इसको कवर करके उबलने देंगे ताकि ये अच्छे से जो हड्डियों का सूप है या हड्डियों का जो उसको क्या बोला जाए, टेस्ट या उसका जो भी सीजनिंग से या उसका वो उबलने से जो हड्डियों का अपना शोरबा होता है या हड्डियों का जो जूस होता है वो निकल के शोरबे में और इस पानी में मिक्स हो जाए और अच्छे से ये पक जाए। तो ये उबल जाएगी और जब पक जाएगी तो मैं आपको इसको फाइनल इसकी जो कलर और टेक्सचर है वो दिखा दूँगी। अभी के लिए ये आप देख सकते हैं कि ये क्योंकि मैंने पानी डाला है तो ये थोड़ा उबलना शुरू होगा, तो ये थोड़ा पकेगा और फिर ठीक होगा। और अगर आप चाहते हैं, अगर आप जल्दी में बना रहे हैं तो आप इसमें गर्म पानी या उबला हुआ पानी डाल सकते हैं स्टार्टिंग से ही, तो जिससे ये जल्दी जल्दी रेडी हो जाएगी।